motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. गाइस वेलकम टू माय चैनल। और आज हम बर्ड को हराने वाले हैं। तो और पिछली वीडियो में हमने रोज़ को हराया था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो ज़रूर जाके देखना। तो चलो रोज़ को हराने लगाते हैं इंट्रो। में देखते हैं क्या क्या वेपन्स लेने हैं। तो चलो इन्वेंटरी, हाँ आ रही है इन्वेंटरी में। चलो तो कटाना हमने उसको हराया था, उससे मिली। तो स्टडी बार्बियन आर्मर ये लेना है, और मेंसुरेशन कैप और हंटर नाइफ्स और फायरबॉल ये लेने हैं। तो और कटाना पे ओवरहेड। तो चलो फाइट करने उससे। स्टोरी स्टार्ट। Wanna see some sights? I will show you some sights. Part of town. Breathe away once and for all. अरे तू हमारे ब्रेथ लूज करेगी, हम तुझे ऐसी गंदी मौत मारेंगे बुचर भी डर जाएगा। क्या बोला यार? I'm not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है। भगवान। चलते हैं बैटल करने उससे। फाइट हो गई। बहुत दिनों बाद मिल रहे बर्ड। तो चलते फाइट करने। बर्ड से फाइट होगी और ये रीलोड हो गया। हाँ राउंड 1। यार पहला हिट तो नहीं मिलता ना हमें। ओके यार इतना पावरफुल है बे, तू मार उसे। ओके हेड हिट तेरी। ओ नो यार गई। मैजिक से मारना था उससे यार। मैजिक ट्राई कर लेते और एक नहीं, कुछ नहीं यार। ओके ये ले हेड। बच कैसे जाती है यार? जादू मिस हो गया यार, मतलब मैजिक। ओके ये थोड़ा फॉर हिट लग रहे हैं। मुझे इसकी ट्रेनिंग करनी पड़ेगी स्वॉर्ड की। कुछ नहीं, जीत गया हूँ। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। तो गाइस पैसे डबल हो चुके हैं। तो चलो स्टोरी में। Bird, please don't hunt me. I am just got mixed up with the wrong people. That's all. Let me go, and I promise to stop taking tracking travelers. अच्छा ठीक है यार, हम तुझे छोड़ देते हैं। पिछली बार ऐसा, अगर तूने आगे कुछ ऐसा किया तो हम देख लेंगे। तो गाइस हो गए हम, और चलते आगे। अच्छा तो और एक अटैक कर लेते हैं। टूर्नामेंट फाइट। ओ भाई साहब लकी आ गए यार। बस दिनों बाद मिल रहा है भाई।
बहुत लकी है, हमें पता चला है। तो देखते हैं तेरा लक कैसा है। ओह आ अरे लक तेरी बहुत अच्छा लक है यार तू। ओके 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 ओके, बहुत अच्छा लक है। पर मैं भी कुछ कम नहीं हूँ यार। क्या किया बे तूने, ले मर जा। मुझे शैडो फेट 2 में किसने वेपन गिराया, मेरा किसने वेपन गिराया शैडो फेट 2 में, तो मैं बहुत गंदा मारता हूँ। और ये गया यार, एक हिट चाहिए मुझे यार। क्या चल रहा है? ओ कुछ नहीं डैमेज हुआ, मैजिक मारेगा तू। अरे बड़ से ज़्यादा तो अच्छा ही है भाई। लकी हेडशॉट बजा, मर। हाँ बड़ा अच्छा लगा, जीत गया इसी बार। पैसे डबल तो करने चाहिए यार, क्या करो यार, पैसे डबल करते हैं हम अभी। ओ चलो तो एक टूर्नामेंट हो जाए यार, चैलेंजेस हो जाए। चलो चैलेंजेस लड़ने। Sensei, you have to fight without any of your weapons, helmet, armor, ranked weapons and magic. अरे भाई उसे हम ऐसी मत मारेंगे यार, हो तेरी यार, क्या यार खत्म। मंकी है यार, हम इसे ऐसे मार सकते हैं, ऐसे। तो चलो रीलोड, राउंड 1 ने हम जैसे अटैक करते हुए ऐसे ही करेंगे, कुछ फर्क नहीं है। ओह अच्छा, मंकी भाई तू हमें मारता है, और तेरी गिर तू। आ गया हाँ, और एक और है। अरे यार क्या चल रहा है सैडो। ओके आ जा। हमें बिना आर्मर के देख के तो क्या हमें ढीला समझ रहा है? हम उतने ही ताकतवर है। मर। ओ मंकी भाई मत कूद रहे हो, ये ले, कूदने का नहीं हमारे सामने। अरे यार क्या शौक, तो मुझे शौक मार रहा है यार। क्या बोले, हेड हिट मिला यार एक। अच्छा अरे संभाल भाई, बहुत हो रहा है। ये बहुत हेल्थ खा रहा है, मारना पड़ेगा इसे। मार ग्रेट यार, यही तो चाहिए था। तो पैसे डबल कर देते हैं। चलो आउटरो की तरफ। ये बहुत अच्छा है यार, क्या बोलो। पैसे डबल हो चुके, तो चलो गाइस 1 मिनट। तो चलो इन्वेंटरी में वेपन्स अपग्रेड कर लेते हैं और फिर आउट करेंगे। तो कटाना ग्रेट, आर्मर नहीं करते यार, लिमिट भी नहीं करते, टार्च करते हैं। टार्च अपग्रेड, मैजिक अपग्रेड। तो चलो आउटरो के गाइस, अगर वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आएगा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, और एक अच्छा कमेंट भी कर देना। और ऐसी कंटेंट आपको चाहिए तो मैंने ऊपर आई बटन दिया हो, आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो